अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों। आपकी खिदमत में लेके आया हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी। और जो हम आज बनाने जा रहे हैं वो हैं जी डोनट्स। तो जी डोनट्स कैसे बनते हैं आइए आपको सिखाते हैं, आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। हमारे साथ रहिए। इंग्रेडिएंट्स डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिए हैं और आपकी स्क्रीन पे भी ऐड कर दिए हैं, तो इंशाल्लाह आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो जी सबसे पहले हमने एग के अंदर शुगर ऐड करनी है। शुगर को ऐड करने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिक्सअप कर लेंगे ताकि अंडा और शुगर आपस में मिक्सअप अच्छे से हो जाए। उसके बाद हमने ऑयल ऐड कर देना है थोड़ा सा, ताकि ये और मज़ीद अच्छे से इसका एक मिक्सचर रेडी हो जाए। तो जी एक बाज़ार से यीस्ट मिलती है, उस यीस्ट के बजाय हमने योगर्ट ऐड किया है डोनट्स बनाने के लिए। तो इस योगर्ट को और जो हमारे पास मिक्सचर है इसका हमने एक अच्छा सा मिक्सचर बना लिया है। ये आपके सामने माशाल्लाह बहुत अच्छा मिक्सचर बन गया है। तो जी इसके बाद हमने जो हमारे पास ऑल पर्पस फ्लोर है मैदा, उसको हमने छान लेना है। छानने के बाद हमने इसमें बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया है। बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया और इसको भी हमने अच्छे से मिक्सअप कर लेना है ताकि बेकिंग पाउडर जो मैदा है उसके अंदर अच्छे से मिक्सअप हो जाए। इसके बाद हमने जी इसका आटा गूंद लेना है। जिस तरह आटा गूंदते हैं इस तरह आटा गूंद लेना है। और जी माशाल्लाह से जिस तरह रोटी बनती है जी, सिंपल रोटी आपने बना लेनी है आटे की। इसके बाद आपने इनको शेप दे देनी है। तो डोनट्स की शेप के लिए आप कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई कप इस्तेमाल कर सकते हैं, एनीथिंग यू नीड यू, मतलब आप डोनट्स की शेप बनाने के लिए कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो माशाल्लाह हमारे डोनट्स जी डोनट्स हमारे फ्राई हो चुके हैं ऑलमोस्ट। तो जी इसको आपने अच्छे से शेप अप कर देना है, चॉकलेट्स वगैरह जो आपको बेहतर लगे। तो जी इस वीडियो का एंड होता है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।